أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمطيعين والنار للملحدين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين نبينا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين لا سيما بقية الله في الأراضين روحي له الفداء وأرواح العالمين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من حين عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون صلوات پڑھنے محمد علیہ وسلم خدا بند متعال کا نہایت شکر گزار ہوں جس نے ایک مرتبہ پھر ہم سب کو یہ توفیق عنایت کی کہ اس کا اور اس کے پاک بندوں کا ذکر بجا لا سکے اس کی بارگاہ میں دعا ہے ہم سب کو خلوص عنایت فرمائے ہمارے بہن بھائیوں کے رشتہ داروں کے ذوی الحقوق کے والدین کے سب کے تمام مومنین کے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کو معاف فرمائے اور ہمارے آقا و مولا کے ظہور میں تعجیل فرمائے اور ان کی توجہ ان کی دعا ان کی عنایات ہم سب کو عطا فرمائے ایک درود پڑھیے محمد و آل محمد علیہ السلام اللہم صل علی میں کل عرض کر رہا تھا کہ خداوند متعال کی معرفت اس طرح سے ہے کہ میری دانست میں جو مجھے سمجھ میں آتا ہے اس طرح سے ہے کہ ہم خداوند متعال کی صفات کی جلوگاہ ہوں خداوند متعال ہم سے جو معرفت طلب کرتا ہے وہ معرفت حصولی نہیں ہے یعنی وہ جو کتابیں پڑھ لینے سے مفاہیم اور معانی ذہن میں آتے ہیں وہ کافی نہیں ہیں وہ ضروری اس لیے ہیں کہ جب مجھے وہ بات سمجھ میں آ جائے گی تو پھر میں قدم اٹھاؤں گا کس چیز کی طرف حقیقت کی طرف لیکن اگر میں نے وہ باتیں سمجھنے کے بعد حقیقت کی طرف قدم نہ اٹھایا تو میں اپنے مقصد کی طرف نہیں بڑھ رہا ہوں خداوند متعال مجھ سے ایسی توحید نہیں چاہتا جو مفاہیم کا مجموعہ ہے خداوند متعال حقیقت توحید پہ مجھے دیکھنا چاہتا ہے ایک حقیقت ہے جو میرے وجود میں حاصل ہو سکتی ہے یعنی میں ترقی کرتا کرتے اس جگہ پر پہنچ سکتا ہوں جہاں میں توحید افعالی اور توحید صفاتی کو سب فقط سمجھتا نہ ہوں میرے وجود سے میں درک کرتا ہوں اپنے پورے وجود سے میں اسے درک کرتا ہوں اور میں نے عرض کیا تھا کہ خداوند متعال بہت غیرت مند ہے وہ مجھ سے ایسی توحید نہیں چاہتا ہے جس میں شرک ہو اور ہم لوگ اکثر اوقات اپنی زندگی میں بہرحال ایمان رکھنے کے باوجود بہت سے اوقات میں زندگی میں عملی اعتبار سے توحید کے مقام پر نہیں ہوتے ہیں قرآن نے کہا وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ اکثر لوگ جو ایمان لائے ہیں ایسا نہیں کہ ایمان نہیں لائے وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ اکثر لوگ جو ایمان لائے ہیں اس حالت میں کہ وہ مومن ہیں ساتھ مشرک بھی ہوتے ہیں دونوں کیفیات ہوتی ہیں ان میں یعنی ان کا ایمان خالص نہیں ہوا ہوتا ابھی ان کا جو توحید پر ایمان ہے وہ خالص نہیں ہے مخلص ہونے کے مقام پر نہیں آئے ہوتے ہیں ابھی کمی ہوتی ہے اور ہم سے مانگا گیا کہ ہم ایسے مقام پر آئیں جہاں پر خالص توحید ہو مخلصانہ ہم توحید پر ایمان رکھتے ہوں یہ جو ہم کتابوں سے عزیزان معارف حاصل کرتے ہیں اور اس کے بعد ہم انہیں قبول کر لیتے ہیں اور ان کے سامنے سر تسلیم خم کرتے ہیں یہ ایمان ہے لیکن ایمان کا بہت ابتدائی درجہ ہے یہ انتہائی درجہ نہیں ہے
इस दर्जे को आमतौर से अकीदा कहा जाता है, ईमान नहीं कहा जाता। अगर ईमान कहा भी जाए तो ये ईमान का नहायत इब्तदाई मरहला है। ईमान का जो ताकतवर मरहला है उसका ताल्लुक फहम से नहीं है, उसका ताल्लुक हकीकत ईमान से है जो कल्ब इंसानी में। मैंने कल अर्ज किया था कि इंसान के पास इल्म के ज़राए सिर्फ हवास खमसा नहीं है, अक्ल इंसानी एक ज़रिया है, यही हवास खमसा एक ज़रिया है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा अहम ज़रिया है वो क्या है? कल्ब इंसानी, ना अक्ल इंसानी। कल्ब के ज़रिए से इंसान हकायक को दर्क करता है। कल्ब यानी मेरी रूह, कल्ब यानी मेरा बातिन, कल्ब यानी मैं, जो हकीकत मैं है वो हो। बहरहाल तो कल्ब के ज़रिए से इंसान हकीकत को दर्क करता है। ईमान एक ऐसी चीज़ है जिसे फहम के ज़रिए से दर्क नहीं किया जाता, हकीकत ईमान इंसान के वजूद में आना चाहिए। आप देखिए कुरान उठा के, वकालतिल अराब आमन्ना, रसूल अराब कह रहे हैं कि हम ईमान ले आए, आप इनसे क्या कहिए? इनसे कहिए कि आप ईमान नहीं लाए, बलकुलू असलमना, आप इस तरह से इन्हें बताइए कि ये कहें हम इस्लाम लाए हैं। वल्लम्मा यदखुलिल ईमान फी कुलूबिकुम, अभी तक ईमान आपके दिलों में दाखिल नहीं हुआ। इसका मतलब है ईमान की जायगा ज़हन इंसानी नहीं है। मफाहीम हासिल करने से इंसान ईमान के किसी बुलंद दरजे पर नहीं आता, नहायत इब्तदाई दरजे पर होता है। हुवल्लज़ी अंज़ला सकीनत फी कुलूबिल मुमिनीन लियज़दादू ईमानन मा ईमानिहिम, अल्लाह ताला वो है जो मुमिनीन के दिलों में सुकून अता करता है। क्यों? ताकि उनका ईमान ज्यादा हो जाए। मालूम हो एक मरतबा फिर, ईमान का ताल्लुक फहम बशरी से नहीं है, ऐसी चीज नहीं है जो फहम के जरिए से हो, ना हकीकत है वो हकीकत में। और उसका रिसीवर कौन है? उसका, उसको दर्क करने वाला, उसको हासिल करने वाला कौन है? खुद रूह, इंसान का कल्ब, फुआद, सदर, जो भी अल्फाज इस तरह के इस्तेमाल करें। फहम नहीं है, बस इतना याद रख लीजिए कि फहम नहीं है। एक और आयत में फरमाया कि खुदावंद मुताल वो है जिसने तुम्हें ईमान अता किया, वज़य्यनहु फी कुलूबिकुम, उसे मुज़य्यन किया है तुम्हारे कुलूब में। फिर से एक मरतबा कल्ब नहायत अहम चीज़ है। और मैंने अर्ज किया था कि खुदावंद मुताल आखिरत में भी इसी कल्ब की तरफ निगाह करेगा। क्या कहे? यौम अल्ला यनफउ मालुन वला बनून इल्ला मन अतल्लाहा बिकल्बिन सलीम, उस दिन देखा जाएगा कि कौन कल्ब सलीम लेके आया है, अमन उसके लिए होगा, अमन उसके लिए होगा। खालिस तौहीद खुदावंद मुताल इसको सलीम देखना चाहता है। ये भी नहीं कहा कल्ब सालिम, दो लफ्ज़ हैं, एक है सालिम और एक है सलीम। सालिम यानी अभी मुमकिन है सलामती की हालत में हो, थोड़ी देर बाद ना हो, लेकिन सलीम ऐसा मतलब नहीं है। सलीम यानी जो हमेशा सलामती की कैफियत में हो। ये जो हम आइम्मा अलैहिस्सलाम के लिए भी अलैहिस्सलाम कहते हैं या सलामुल्लाह अलैह, उसका मतलब भी ये है कि वो एक मर्तबा अमनियत पर फायज है। क्या मतलब मर्तबा अमनियत? क्या मतलब मर्तबा सलामती? यानी ये कि उनकी रूह में रत्ती बराबर भी शिर्क नहीं है, पाक है उनकी रूह, अमनियत में है, तो वहाँ पर भी सलामती, यानी दिल में शिर्क नहीं है किसी किस्म का। फिर मैंने ये भी अर्ज़ किया कि खुदावंद मुताल को मफाहिम के ज़रिए से नहीं हासिल किया जाता, खुद खुदा एक ऐसी हस्ती है जिसे हासिल किया जा सकता है, यानी उसकी सिफात की जलवागा बना जा सकता है। बाज़ लोगों के लिए शायद ये मतलब वाज़े नहीं हुआ था, देखिए एक और तरह से समझाने की कोशिश करता हूँ। आपकी क्या राय है? खुदावंद मुताल वली है ना, मौला है, मौलल मुमिनीन है, अल्लाहु वलीयुल्लज़ीना आमनू, वो हमारा वली है। बहरहाल उसे विलायत मुतलका हासिल है, विलायत मुतलका कुल्लिया, विलायत तकवीनी भी रखता है और बहरहाल मौला तशरीई भी है, उसका काम है शरीयत बनाना। आपका क्या ख्याल है, वो हमसे अपनी विलायत के बारे में किस तरह की मारिफत चाहता है? कि विलायत का मफहूम हमारे जहनों में आ जाए, या नहीं वो चाहता है कि मैं खुद विलायत के दर्जे पर आ जाऊँ? वो क्या चाहता है मुझसे? ये चाहता है कि मुझे जहन में विलायत का तसव्वुर आ जाए बस, या नहीं वो जो उसकी विलायत है, विलायत उसी की है ना,
वो जो उसकी विलायत है मैं उसे हकीकत में हासिल कर लूं अपनी रूह में, अपने कल्ब में, यानी मैं खुद वली बन जाऊं। जब तक मैं खुद वली नहीं बनूंगा उस वक्त तक फकत मफहूमे विलायत समझूंगा, लेकिन जब मैं खुद वली बन जाऊंगा उस वक्त हकीकत विलायत को समझूंगा। बहुत फर्क है जमीन और आसमान का। लिहाजा मैंने क्या कहा था कि इमाम ने भी क्या फरमाया, मल्लज़ी वजदा मन फ़क़दक, उसने क्या पाया जिसने तुझे खोया। इसका मतलब है खुदावंद मुताल को समझना नहीं, उसकी सिफात को पाना है। हदीस कुदसी में है मन वज मन तलबानी वजदानी। देखिए क्या खूबसूरत फरमाया, यानी पहले उसको तलब किया जाए, पहले उसे तलब किया जाए, मैं इस कोशिश में निकलूं कि मुझे वो चाहिए, मुझे ये मेरी तगदो हो, मुझे ये ख्वाहिश हो कि मैं उसे हासिल करूं, विसाल की मंजिलत पर आऊं, लिखा की मंजिलत पर। ये ताबीरात मुख्तलिफ है, बात एक ही है। मन तलबानी वजदानी, वो जो मेरी तलब में निकलेगा वो मुझे पा लेगा। क्यों? इसलिए कि हम एक कदम बढ़ेंगे वो दो कदम आगे आएगा, हम दो कदम बढ़ाएंगे वो दस कदम आएगा। रिवायात की रोशनी में अर्ज कर रहा हूं मैं, तो मैं पहले उसकी तलब में निकलूं, नतीजा क्या निकलेगा? फाहेमानी नहीं, ये नहीं कि जो मुझे तलब करेगा फिर मुझे समझ जाएगा, नहीं, मन तलबानी वजदानी, वो मुझे हासिल कर लेगा, मेरे तक पहुंचेगा। खूब, वमन वजदानी आरिफानी, देखिए फरमाया जो मुझे पा लेगा उसको मारिफत हासिल होगी मेरी, जो पा लेगा वो मारिफत हासिल करेगा, जो समझेगा वो नहीं। वो तो बहुत मामूली सी चीज है, मैंने अर्ज किया था वो एथिस्ट भी समझ सकता है। मन तलबानी वजदानी, वमन वजदानी आरिफानी, वमन आरिफानी अहब्बानी, जो मेरी मारिफत हासिल करेगा फिर वो मेरी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाएगा। इसका मतलब है मारिफत मुकद्दमा है उसकी मोहब्बत का। एक मरतबा फिर वो मारिफत जहन में रहे, वमन अहब्बानी, फिर वो आगे बढ़ता जाएगा, किस जगह पे पहुंचेगा? आशिकानी। अगर वो इसी रास्ते में कदम उठाता रहे, मन अहब्बानी, मेरी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाए, तो अगला मरहला क्या है? इश्क, यानी वही मोहब्बत शदीद हो जाएगी। वमन अहब्बानी आशिकानी, वमन आशिकानी अशिक्तुहु, खुदा कहता है जो मुझसे इश्क करेगा फिर मैं उससे इश्क करूंगा। वमन आशिकानी, वमन आशिकानी अशिक्तुहु, वमन अशिक्तुहु कतलतुहु, का जिससे मैं इश्क करूंगा उसे मैं कत्ल कर दूंगा। बाज़ उलमा ने इसका मतलब यह बयान किया कि फिर वो शहादत की मंजिलत पर फायज हो जाएगा, खुदावंद मुताल उससे उसका नफ्स खरीद लेगा। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बि अन्न लहुमुल जन्नत, खुदावंद मुताल मोमिनीन से उनके नफूस और उनके अमवाल खरीदता है जन्नत के बदले में। लेकिन यह हदीस शायद एक और मरहले को बयान कर रही है, शायद इस शहादत के मरहले को नहीं बयान कर रही। देखिए कत्ल यानी मौत, मौत के साथ क्या होता है? मौत के जरिए से इंसान का ताल्लुक तदबीरी अपने जिस्म से ख़त्म हो जाता है, इस दुनिया से कट जाता है। खुदा कह रहे तुम मेरी मोहब्बत में आगे बढ़ो और इश्क की मंजिल पर पहुंचो, जब मैं तुमसे इश्क करूंगा तो तुम्हें इस दुनिया से मुनक़ते कर दूंगा। कत्ल करने का मतलब ये नहीं कि कत्ल कर देगा, यानी ये कि मुनक़ते कर देगा। उस मुनक़ते करने का मतलब भी ये नहीं है कि फिर मैं कहीं पहाड़ों में जाके बैठ जाऊंगा, मतलब ये है कि मेरे हर काम पर खुदा का रंग आ जाएगा। पहले मैं अपने बच्चों के लिए कमाता था, अभी उन्हीं बच्चों को पालने के लिए कमा रहा हूं, लेकिन खुदा के लिए कमा रहा हूं। पहले मैं दर्स पढ़ रहा था किसी और मकसद के लिए, अब वही दर्स पढ़ रहा हूंगा लेकिन खुदा के लिए। जब बीवी बच्चों का ख्याल रख रहा हूं, हमसायों से बहरहाल आदाब इस्लामी के मुताबिक उनके साथ मुआशरत कर रहा हूं, जितनी भी हमारी जिम्मेदारियां वो कर रहा हूं, उन पे जब खुदाई रंग आ जाएगा तो दर हकीकत वो दुनियावी काम नहीं रहेगा, वो खुदाई काम हो जाएगा। सिबगत अल्लाह वमन अहसन मिन अल्लाह सिबगा, खुदा का रंग, और खुदा के रंग से कौन सा रंग बेहतर है? खुदाई रंग आ जाएगा मेरे पे। मुनक़ते होने का मतलब यह है कि पहले मैं अपने लिए कर रहा था, अब खुदा के लिए करूं, मुझे ऐसे समझ में आता है।
وَمَنْ أَشِقْتُهُ قَتَلْتُهُ, یعنی میں اسے مقام انقطاع پر لے جاؤں گا. مقام انقطاع یعنی اس کی توجہ استقلالی نہیں رہے گی دنیا کی طرف, اس کی توجہ اس دنیا کی طرف وہی ہوگی جو فرمایا کہ الدنیا مزرعۃ الآخرہ, وہ اس کے ذریعے سے خدا کو ڈھونڈتا رہے گا, وہ اس کے ذریعے سے خدا کو. رہبر معظم کا عجیب جملہ ہے, فرمایا میں اس دنیا سے حد اکثری کے استفادے کا قائل ہوں. بعض لوگوں کے ذہن میں یہ آئے گا مثلا کہ اس دنیا کو کم استعمال کرنا چاہیے, انہوں نے فرمایا نہیں, میں قائل ہوں اس دنیا کو زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا چاہیے, اپنے لیے نہیں خدا کی راہ میں, اسی کے ذریعے سے تو میرے آخرت کے مراتب آنے ہیں, لہذا کمائیے زیادہ کمائیے. بہت پیسہ انسان کو کمانا چاہیے لیکن یہ پتا ہونا چاہیے کہ میں کما کیوں رہا ہوں, یعنی وہ خدائی رنگ ہونا چاہیے, خدائی رنگ. دیکھیے قرآن میں جہاں پر آئے, قرآن میں ایک جگہ پر آئے, وہ تبدل الیہ تبدیلا, منقطع ہو جاؤ جیسے منقطع ہونے کا حق ہے. جناب زہرا سلام اللہ علیہ کے لیے بھی جو ان کے لیے بھی جو لفظ استعمال ہوا ہے بتول, بعض لوگ اس کا یہ معنی بیان کرتے ہیں کہ سرخی نہیں دیکھتی تھی بی بی, وہ درست ہے اپنی جگہ پر, لیکن ممکن ہے مطلب اس سے زیادہ عمیق اور گہرا ہو. وہ کیا کہ بی بی حالت انقطاع میں تھی, اس کائنات کی طرف, اس زندگی کی طرف توجہ نہیں کرتی تھی. ایک مرتبہ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے تھے, کہا جبرائیل آئے ہیں, خدا کا پیغام لائے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ بی بی سے کہیے مجھ سے کچھ مانگیں, اور بی بی کیا فرما رہی ہیں, شغلنی لذت عبادتی ہی یا حلاوت عبادتی ان مسئلتی ہی, اے رسول خدا اس کی عبادت میں جو لذت حاصل ہوتی اس نے میرا منہ موڑ دیا کہ میں کچھ مانگوں. اس کا مطلب ہے حالت انقطاع میں ہیں, بتول ہے بتول, ساری توجہ کدھر, خدا بند متعال کی طرف. بعض علماء نے البتہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو کثرت ازدواج کی علت بیان کی ہے وہ بھی یہ بیان کی ہے کہ رسول ہمیشہ انقطاع کی کیفیت میں رہتے تھے, خدا کی طرف متوجہ رہتے تھے. لیکن بالآخر یہاں پر بسنے والے لوگوں کو ہدایت کرنی ہے انہوں نے, تو یہاں کی ذمہ داریاں ان جو ازواج تھیں امہات المومنین, ان کی کثرت اس لیے تھی کہ رسول خدا کی ایک توجہ اس دنیا کی طرف باقی رہے, ایسا نہ ہو کہ وہ حالت انقطاع میں ہمیشہ رہیں. بالآخر ہمیں ہدایت کرنی ہے. بعض لوگوں نے ایسی علتیں بیان کی ہیں, ایک درود پڑھیے محمد و آل محمد علیہ السلام, تو وہاں پر بھی کیا فرمایا, فرمایا تبتل الیہ تبتیلا, وہ حالت انقطاع وہ چاہیے. تو فرمایا کہ وَمَنْ أَشِقْتُهُ قَتَلْتُهُ, یعنی اسے میں منقطع کر دوں گا, دنیا کی طرف سے اس کی رغبت ختم ہو جائے گی, دنیا کی طرف وہ راغب نہیں رہے گا, یعنی اس کے تمام کاموں پر خدائی رنگ آ جائے گا. دیکھیے جب ہمیں یہ سمجھ آ جائے نا کہ خدا نے مجھے ایک ہدف سے بنایا ہے اور وہ ہدف مقام توحید کو حاصل کرنا ہے, اسے سمجھنا نہیں اسے حاصل کرنا ہے, تو پھر انسان کی زندگی کا سینٹر آف دا گریویٹی, نقطۂ متمرکز تمرکز کا نقطہ یہ ہونا چاہیے کہ میں کیسے خدا تک پہنچوں. انسان کی ساری زندگی اسی سے متصل ہونی چاہیے. آپ فرض کر لیں کہ ایک کیل ہے جو آپ نے ایک جگہ پر گاڑا ہوا ہے, ایک کیل, اور آپ نے مختلف چیزیں اس کے ساتھ مختلف دھاگے باندھے ہوئے, ساری چیزیں آپ کی اسی سے متصل ہیں, یعنی آپ کا کریئر, جاب, درس, دوست, رشتہ داریاں, یہ ساری کی ساری اسی کی طرف واپس لوٹنی چاہیے. جو اس مرحل اس کام میں اس ہدف کو حاصل کرنے میں معاون ہو ممد ہو اس کی طرف ساری کی بازگشت ہونی چاہیے. میں کیسے دوست بناؤں, وہ جو توحید میں میری مدد کرے. میں کیسے دشمن بناؤں, وہ جو توحید میں, یعنی دشمنی کا معیار بھی توحید ہے, دشمنی کا معیار بھی محبت ہے خدا بند متعال. میں کون سا کریئر لوں, وہ جو توحید تک لے جائے گا, وہ یعنی کوئی بھی لوں اس پر رنگ خدا ہونا چاہیے, بغیر خدا کے رنگ کے نہیں ہونا چاہیے. دوست بناؤں, رشتہ داریاں کروں, سارے کا سارا. دیکھیے عام معاشرے میں بھی اسی طرح سے ہوتا ہے, ایک بچہ جس نے سی ایس ایس کا امتحان پاس کرنا, وہ کیسی دوستیاں کرتا ہے, وہ
वो ऐसे लोगों से दोस्तियां नहीं करता जिन्होंने नहीं पढ़ना है, वो ऐसे लोगों से दोस्तियां करता है जो खुद भी CSS का इम्तिहान दे रहे होंगे, उसका एक सर्कल होता है, स्टडी सर्कल होता है उनसे। अच्छा, वो लोग फिर शादियां किससे करते, रिश्तेदारियां किनसे करते, वही जो उन्हीं की तरह के अहदाफ रखते हैं। तो अगर इंसान की जिंदगी का हदफ तौहीद हो तो उसके दोस्त फिर कैसे होंगे, उसकी गैदरिंग कैसी होगी, उसकी जॉब कैसी होगी, बहरहाल रंग खुदाई होगा। इस रंग खुदाई को नुक्ता शक्ल करार देना चाहिए अपनी जिंदगी में। एक मरतबा जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ पैसे दिए हजरत सलमान अलैहिस्सलाम को और हजरत अबू ज़र अलैहिस्सलाम को, उन लोगों को कुछ पैसे दिए और कहा आप दोनों चले जाइए, ये खर्च करके आइए, जब शाम में आएंगे तो मैं आपसे हिसाब लूंगा। हमें सिखा रहे थे शायद, कहा जब शाम में आएंगे तो मैं आपसे हिसाब लूंगा। जब शाम में वो लोग आए तो कहा ये पत्थर, इसके नीचे आग जलाइए। जब पत्थर गर्म हो गया सही तरह से, फिर कहा कि इसके ऊपर खड़े हो जाइए और बताइए कि वो पैसा कहाँ खर्च किया था। तो मसलन हजरत अबू ज़र अलैहिस्सलाम खड़े हुए और क्या बयान कर रहे थे, मसलन इतना पैसा मैंने किसी गरीब की मदद की, इतने पैसे से यतीम की मदद की, इतने पैसे से फलां नेक काम किया, इतने पैसे से फलां नेक काम। ये बयान करते हुए कुछ टाइम लगा ना, कुछ वक्त लगा। बता रहे थे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शायद हमें बताना चाह रहे थे कि देखो इस तरह से हिसाब किताब होगा, आसान नहीं होगा। ऐसे जैसे गर्म पत्थर पे खड़े होके, तो जितना ज्यादा वो तुलानी होता जाएगा उतनी तुम्हें देर खड़ा होना पड़ेगा उस गर्म पत्थर पर। वो बयान कर रहे थे कि मैंने इतना पैसा इतनी इस जगह खर्च किया, इतना पैसा इतनी जगह इस जगह खर्च किया। ये बयान करके वो नीचे आ गए। जब हजरत सलमान फारसी की बारी आई तो उन्होंने क्या किया, पत्थर पे खड़े हुए, कहा अनफक्तुहु फी सबीलिल्लाह और नीचे उतर आए, कहा मैंने राह खुदा में खर्च कर दिया, नीचे आ गए। तो हमारे उस्ताद कह रहे थे कि खर्च उन्होंने भी उसी तरह किया होगा जिस तरह से हजरत अबू ज़र ने किया था। थोड़ा सा पैसा किसी यतीम को दिया होगा, थोड़ा सा पैसा किसी गरीब को दिया होगा, थोड़ा सा पैसा किसी और काम। लेकिन जब वो ये सारे काम कर रहे थे तो इनवान सिर्फ एक था कि मैं ये राह खुदा में कर रहा। लिहाजा उन्होंने उन अनावीन की तरफ तवज्जो नहीं की, खड़े हुए कहा अनफक्तुहु फी सबीलिल्लाह, नीचे आ गए, आसानी से नीचे आ गए। ये उनकी मारिफत थी। एक दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। देखिए कैसे वो मुनकते हैं अनावीन से, अनावीन की तरफ तवज्जो नहीं है, सेंटर ऑफ द ग्रेविटी, नुक्ता शक्ल उनकी जिंदगी का क्या है, खुदा। ये मैंने राह खुदा में खर्च किया और आकर तो फरमाया क्या, वमन अशिक्तुहु कतल्तुहु, आगे का जुमला निहायत अहम है, वमन कतल्तुहु फअलैया दियतुहु, जिसे मैं कत्ल करता हूं फिर उसकी दियत मुझ पर है। फरमाया वअना दियतुहु, मैं खुदा उसकी दियत हूं, यानी उसे मैं मकामे लिका पर ले जाऊंगा, मुझसे मुलाकात करेगा। कोई मामूली बात है खुदा से मुलाकात करना, मकाम वसल पे आ जाएगा, मकाम लिका पर आ जाएगा, नहायत बुलंद मकाम है, नहायत बुलंद। अलबत्ता हमारी जिंदगियों का हदफ वही मकाम है, वही मकाम है खुदावंद मुताल से मुलाकात, मामूली चीज़ नहीं है। एक जगह पर किताब खरीदने गया, आ गए आयतुल्ला जवाद मलकी तब्रेज़ी की किताब थी, उसका नाम था लिकाउल्लाह। तो मैंने वो साहब जिनसे जिनकी बुक शॉप थी, वो खुद भी बहरहाल नहायत अजीम इंसान थे, फौत हो गए हैं 2 साल पहले 3 साल पहले, मैंने उनसे कहा लिकाउल्लाह है आपके पास, उन्होंने कहा मैं अपनी पूरी ज़िंदगी दे दूँ एक लिका के लिए। नहायत अहम चीज़ है खुदा से मुलाकात। एक दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो बहरहाल खुदावंद मुताल ने हमसे इस तरह की तौहीद मांगी है, इस चीज़ को हमारी जायगाह बनाया है। अजीब नहीं है, एक हदीस कुदसी में है, खुदा फरमाता है यबन आदम खलक़तुल अशिया लिअजलिक, ऐ बनी आदम मैंने पूरी कायनात तुम्हारे लिए सजाई है, व खलक़तुका लिअजली, तुम्हें अपने लिए बनाया है। इंसान को इज्जत महसूस होना शुरू हो जाती है,
इंसान कहते हैं मैं इतना इम्पोर्टेंट हूँ, इतना अहम हूँ मैं कि खुदा ने मुझे अपने लिए बनाया है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि मेरी जायगा दुनिया की कोई चीज़ नहीं है। मुझे खुदा ने शोहरत के लिए नहीं बनाया है, मुझे खुदा ने पैसे के लिए नहीं बनाया है, मुझे खुदा ने शहवात के लिए नहीं बनाया है। ये सारी चीज़ें छोटी हैं, मैं इनसे बड़ा हूँ। उसने मुझे अपने लिए बनाया है, उसने मुझे अपने लिए बनाया है। इंसान को इज्जत महसूस होना शुरू हो जाती है, मैं इस कदर अहम हूँ। और इसीलिए उलमा बयान करते हैं कि अगर हमें खुदावंद मुताल ने अपने लिए बनाया है तो अंबिया को किसके लिए बनाया होगा? बदरजे औला खुदा ने अपने लिए बनाया है। ये ख्याल करना कि अंबिया को हमारे लिए बनाया है दुरुस्त नहीं है। खुदावंद मुताल में कोई नक्स नहीं है, खुदावंद मुताल में कोई कमी नहीं है। कमी हम लोगों में है कि हम खुदा से उसका पैगाम नहीं ले सकते हैं डायरेक्टली। तो फिर उसने कुछ ऐसी हस्तियां बना के भेजी जो हमारे तक उसका पैगाम पहुंचाएं, यानी उसका काम करने के लिए आए। फर्ज कर ले अगर हम ये समझना शुरू हो जाएं कि अंबिया हमारे लिए बने हैं तो हम अंबिया से ज़्यादा अहम हो जाएंगे। आप एक बहुत महंगा घर या बहुत महंगा तोहफा एक दोस्त के लिए खरीदते तो वो दोस्त ज़्यादा अहम है, वो तोहफा ज़्यादा अहम नहीं है, वो दोस्त ज़्यादा अहम है। इसी तरह से हम अगर अंबिया को खुदा ने हमारे लिए बनाया तो हम अंबिया से ज़्यादा अहम हो जाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं है, खुदा ने अपने लिए बनाया है। यानी वो हदफ जिसके लिए हमें बनाया था, कौन समझाए कि किस लिए बनाया, कौन मुझ तक पहुँचा? खुद खुदा को बताना चाहिए ना। जब खुदा ने मुझे खल्क किया है तो खुद खुदा बताएगा मैंने तुम्हें क्यों बनाया है। वअलल्लाहि क़स्दुस सबील, रास्ता उसने दिखाना है मुझे। रास्ता जो दिखलाना है वो फ़कत व फ़कत नज़री तौर पे नहीं है, यानी थ्योरी में नहीं है कि फ़ला फ़ला काम कर लो। नहीं, दो तरह से है, एक ये कि रास्ता भी दिखलाना है और एक ये कि वो किसी को भेजे जो मेरा हाथ पकड़े और मुझे उस तक ले जाए। देखें, फ़र्ज़ करें कि एक साहब मुझे कहें कि क़िबला कल आप मेरे यहाँ खाना खाइएगा। मैं कहूँ हाँ ठीक है, बिल्कुल ठीक है, आपने मुझे दावत दी है कि मैं आप तक पहुँचूँ, आपके घर आऊँ और आपके साथ। यहाँ पर ही एक और मतलब भी बयान कर दूँ जिसका ताल्लुक हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से। हमारी ज़िंदगियों को सादा होना चाहिए। जिस वक्त हमारी ज़िंदगियाँ सादा नहीं रहती हैं, उनमें तजम्मुल गराई आ जाती है, ये जो बहरहाल बेजा तकल्लुफात हैं ज़िंदगी के, ये आ जाते तो हम आहिस्ता आहिस्ता अपने रास्ते से हट जाते हैं, आहिस्ता आहिस्ता अपने रास्ते से हट जाते हैं। ये जो हम बाज़ औक़ात किसी को खाने पे दावत देते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि हम तरह तरह के खाने बनाएं। ये आहिस्ता आहिस्ता हमारे यहाँ इस तरह से हुआ है। आज से चंद साल पहले, 50 साल 100 साल पहले, वो सिर्फ़ और सिर्फ वो बहुत तकल्लुफ़ करने वाले, बहुत ज़्यादा पैसे वाले, बहरहाल मुमकिन उनकी मजबूरियाँ होती थी, वो ये काम करते थे। आम लोग तो ऐसे नहीं करते थे, लेकिन अब क्या हुआ, अब हम लोग भी इसी तरह से, आम लोग भी इसी तरह से हो गए। जनाब अमीर अलैह सलाम को किसी ने खाने पे बुलाया, मौला ने कहा तीन शर्तें हैं, तीन शर्तें पूरी करो मैं आऊँगा। एक ये कि जो खुद खाते हो वो मुझे खिलाओगे। ये थोड़ी कि मैं खुद मामूली सा खाना खिलाता हूँ, खाता हूँ, लेकिन फलां साहब को दावत दी है तो मैं अब उनके लिए तकल्लुफात में नहीं, जो खुद खाते हो वो मुझे खिलाओ। फिर दूसरा ये कि बाहर से कुछ नहीं लाओगे, जो घर में है वो बनाओगे। और तीसरा ये कि अपने घर वालों को ज़हमत नहीं दोगे। हमारे यहाँ बिल्कुल बरक्स होता है, जो हम खुद नहीं खा रहे होते दावत कर लें तो परेशान हो जाते हैं बेचारे पास लोग। ये गलत है, ये तरीका दुरुस्त नहीं है। ये जो हम लोग बार बार सुनते हैं कि खुदा ने अगर नेमत दी हो तो उसका इजहार होना चाहिए, उसका ये मतलब नहीं है। अजीज़ान, मैंने बास जगहों पर इसको पढ़ा है, एक से ज़्यादा जगहों पर इसको पढ़ा है, उसका ये मतलब नहीं है कि अगर खुदा ने मुझे पैसे दिए तो मैं बहुत आली किस्म की घड़ी खरीद लूँ, बहुत अहम किस्म की कोई और मसलन कपड़े खरीद लूँ, जूते खरीद लूँ, कोई ऐसी कोई चीज़, उसका ये मतलब नहीं है। उसका मतलब ये है कि जब खुदा ने मुझे नेमत दी हो तो उसे उसके रस्ते में इस्तेमाल करूँ। जिसके लिए दी थी उस रस्ते में इस्तेमाल करना, ये नेमत का इजहार है।
ये मतलब मुझे भी नहीं मालूम था, मैंने चंद जगहों पर इसको मुताला किया। इजहार नेमत का मतलब ये नहीं है कि मैं इस तरह से बर्ताव करूं कि सबकी नजरें देखें, ऐसी कोई चीज नहीं है। एक शख्स था हज के काफिले में जा रहा था, हर मंजिल पर जहां पर पड़ाव होता था वहां पर वो बकरा ज़बह करता था और सबको खिलाता पिलाता था, हर जगह पर बकरा ज़बह करता था और लोगों को खिलाता पिलाता था। जब इमाम के हुजूर पहुंचा ये काफिला, इमाम ने कहा मेरे शियों की तौहीन करते हो? उसने कहा मौला मैं तो नहीं तौहीन नहीं करता हूँ। कहा नहीं, तुम सारे रस्ते में वो बकरे ज़बह करते आए हो और किसी को शरीक नहीं किया तुमने और लोगों को खिलाते आए हो, वो जिनके पास नहीं था वो सोचते होंगे कि ये कर सकता है मैं नहीं कर सकता, तौहीन कर रहे थे तुम। मुझे आदाब सिखाए गए हैं, अगर ये काम करना भी हो तो ऐसे करूंगा किसी को पता ना चले किसने किया है। सदका दें, एक हाथ दे रहा हो दूसरे हाथ को ना पता हो, ये थोड़ी है कि मैं सदका भी या नेक काम भी ऐसे करूं कि सारी दुनिया मुझे देखना शुरू हो जाए कि देखिए क्या काम कर रहे हैं कोना सा, नहीं इस तरह से नहीं है। तो नेमत के इजहार का मतलब भी ये नहीं है कि फिर मैं यानी ऐसा हो कि लोग मुझे देखना शुरू हो जाए, ये मतलब नहीं। मतलब ये है कि मैं नेमत को उस हदफ में इस्तेमाल करूँ, उस हदफ में इस्तेमाल करूँ, ये है शुक्र का मतलब, ये है शुक्र। इसके मुकाबले में कुफ्र है, कुफ्र का मतलब यानी छुपाना। क्या है? फरमाया कि हमने इसे हिदायत दी, इन्ना हदैना हुस्सबील इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। शुक्र के मुकाबले में कुफ्र कैसे आ गया? शुक्र यानी इजहार करना, इजहार का मतलब यानी नेमत को उसके रस्ते में इस्तेमाल करना, और उसके मुकाबले में कुफ्र यानी नेमत को छुपा लेना। छुपाने का मतलब क्या है? यानी उस रस्ते में इस्तेमाल ना करना, यह है कुफ्रान नेमत। एक दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम। तो मैं अर्ज कर रहा था कि फर्ज करें एक साहब मुझे कहेंगे क़िबला आप कल मेरे पास खाना मेरे साथ खाइएगा। अलबत्ता ये जहन में रखिए कि अगर कोई इस तरह से दावत दे, कोई बहुत कोई बड़ा उज़्र ना हो, कोई बड़ी मुश्किल कोई चीज़ ना हो, तो कबूल करना चाहिए, उस मोमिन की इज्जत है, उसका एहतराम है। अच्छा वो अगर आप कबूल कर लें, अब मुझे तो उसके घर का रास्ता नहीं मालूम है, किस पे वाजिब है या किसके लिए ज़रूरी है कि एक बंदे को भेजे जो मुझे उसके घर तक ले जाए? खुद उसी पे वाजिब है ये, खुद उसके लिए ये जरूरी है। ये नहीं हो सकता कि मुझे बुला भी ले और ना मुझे रास्ता समझाए ना किसी को भेजे जो मुझे ले जाए, ये नहीं हो सकता। तो जब इंसानों से ये कभी है तो कैसे खुदाबंद मुताला इस काम को अंजाम दे? ये नहीं हो सकता कि मुझे अपनी तौहीद की तरफ बुला ले लेकिन ना किसी को भेजे जो मेरा हाथ पकड़े, ना मुझे कोई ऐसा बंदा भेजे जो मुझे रास्ता दिखलाए। नहीं, उसी पे फिर वाजिब है कि मुझे रास्ता दिखलाने वाला भी भेजे और अमली तौर से मुझे उस मंजिल तक ले जाने वाला भी भेजे, और मुझे उस मंजिल तक ले जाए, सिर्फ रास्ता ना दिखलाए। एक दुरूद पढ़िए मोहम्मद हो आले मोहम्मद। ये जो मुझे उस तक लेके जाएगा इसको हम क्या कहते हैं? इसका क्या नाम है? इसका नाम है हादी, हिदायत करने वाला। ये जो आयत में तीसरा दिन है आपके सामने तिलावत कर रहा हूँ, कुरान की आयत क्या कहती है? अफमन यहदी ना वजअलना मिनहुम आइमतन यहदून बिअम्रिना। हमने इमामों को क्या किस काम के लिए बनाया है? कि वो हिदायत करें हमारे अम्र के ज़रिए से। नहायत अजीम बहसें यहाँ मौजूद हैं कि खुदा के अम्र के ज़रिए से हिदायत करने का मतलब क्या है, और फिर इन्हें हादी क्यों बनाया? लम्मा सब्र, इसलिए कि उन्होंने सब्र किया। सब्र भी मामूली सब्र नहीं, आला तरीन दर्जे का सब्र। कहा सब्र किस चीज़ पे सब्र? ये नहीं बयान किया किस चीज़ पे सब्र। जब ये बयान नहीं किया तो फरमाया कि इसका मतलब है सब्र मुतलक, यानी सब्र के जितनी भी मनाजिल थी उन सब पर ये फायज थे। लम्मा सब्र वो कानू बे आयात ना यूकिनून, और ये हमारी आयात पे यकीन रखते थे, शक नहीं था लम्मा जर्रा बराबर भी। एक और जगह पे फरमाया वह जअलना हुम आइमतन यहदून बे अम्रना व औहैना इलैहिम फ़िअलल खैरात व इकामिस सलात व ईताइज़ ज़कात व कानू लना आबिदीन।
हमने उन्हें इमाम बनाया कि वो हमारे अम्र के जरिए से हिदायत करें, और हमने उनकी तरफ वही की, हमने उनकी तरफ वही की किस चीज़ की, फ़ेलुल खैरात की, यानी जितने भी खैरात थे वो सब के सभी ने बताए, और मुमकिन नहीं है कि ये उस पर अमल ना करें। वह इकाम सलात, शायद ताकीद की वजह से नमाज को जिक्र किया हो और ज़कात को, वह इकाम, वरना नमाज और ज़कात जो है वो भी तो खैरात में शामिल है, इसे शायद ताकीद के लिए कि नहायत अहम चीज़ है नमाज। व कानू लना आबिदीन, और ये हमारे इबादत गुजार थे, तीन सिफात बयान किए हैं उनकी, और मकसद क्या बयान किया कि ये हमारी हमारे अम्र से हिदायत करते थे। सिफात कौन सी बयान की, एक ये कि उन्होंने सब्र किया, दूसरा ये कि अहले यकीन है, और तीसरा ये कि कानू लना आबिदीन, ये हमारे इबादत गुजार हैं। यानी आप देखिए एक तरह से खुदा बंदे मुताल यहाँ पर नाज कर रहा है किसी की इबादत पर, कह रहा है ये हमारे इबादत गुजार बंदे हैं, ये हमारे अब्द हैं। मामूली मकाम नहीं होगा उस इबादत का, नहायत बुलंद मकाम। एक दुरूद पढ़िए, मोहम्मद व आल मोहम्मद अलैहिस्सलाम। लेकिन इनवान क्या दिया, इनवान दिया हिदायत का। एक और आयत में फरमाया, अफमन यहदी इलल हक अहक अन युत्तबा अम्मा ला यहदी इल्ला युहदा फमा लकुम कैफ तहकुमून। वो जिसे खुदा ने हिदायत के लिए बनाया, अफमन यहदी इलल हक, और हिदायत भी किस चीज की, हक की तरफ हिदायत की, अफमन यहदी इलल हक, यानी उसे बनाया ही इस काम के लिए, अहक को अन युत्तबा, क्या उसकी इत्तबा की जाए या उसकी, कि अम्मा ला यहदी इल्ला युहदा, या उसकी इत्तबा की जाए जो खुद मुहताज हिदायत है। फमालकुम कैफ तहकुमून, ये तुम लोग किस तरह की बातें कर रहे हो। हक किसका है, इत्तबा का, उसकी इत्तबा की जाए जिसे खुदा ने बनाया ही हिदायत के लिए। इसका मतलब है कुछ हस्तियां हैं जिन्हें खुदावंद मुताल ने बनाया है। देखें आसमानी किताबें भी हिदायत का काम करती हैं, लेकिन उनकी हिदायत अमली तो नहीं होती, हमें फ़कत और फ़कत रास्ता दिखला सकती हैं, लेकिन हम मोहताज थे कि फ़कत हमें रास्ता ना दिखलाया जाए। मुमकिन है, देखिए एक काम कुरान मुझे करने का कहे और मैं जाके अंजाम दूँ, हो सकता है जैसा कुरान ने चाहा था वैसा अंजाम दूँ, मुमकिन है मैं कुरान से दुरुस्त ना समझाऊँ, तो ज़रूरी था कि वो जो मुझे किताब हिदायत दे रही है, यानी तरीका बता रही है कि फला काम किया जाए, उसे कोई शख्स वो जो बेहद ही उस तरह अंजाम दे जैसा कुरान चाहता है, ताकि मेरे लिए एक उल्गू हो जाए, फिर मैं भी अमल उसी की तरह से अंजाम दूँ। ये जो हम लोग मुख्तलिफ अनावीन इस्तेमाल करते हैं, हम उनमें दिक्कतें नहीं करते हैं, अगर दिक्कतें करें तो इमाम का मतलब ये है कि वो हस्ती जिसके अमाल पे मेरे अमाल परखे जाएं, जिसके अमल पर इमाम कहते हैं मुक्तदा को। इमाम का मतलब क्या है, मुक्तदा, लुगत में इसके मुख्तलिफ मानी है। मसलन ये जो आप एक कांटी देखते हैं जो मिस्त्री के पास होती है, जिस वक्त दीवार बना रहा होता है तो वो इस्तेमाल करता है उसे, लाटू सा एक चीज़ एक होती है, लटक रही होती है उसकी, और वो इस्तेमाल करता है, वो क्यों बना, क्यों इस्तेमाल करता है उसे, उसके ज़रिए से वो दीवार को सीधा रखता है। यहीं से इमाम का मतलब लिया गया है, यानी वो हस्ती जिसके ज़रिए से उम्मत को सीधे रस्ते पर रखा जाए, यानी मुक्तदा, पेशवा, मेरे अमल उसके अमल पे परखे जाएंगे, जैसा उसने अमल अंजाम दिया मैंने दिया या नहीं। अली मीज़ानुल अमाल, अली तराजू है अमाल का, किस कदर सख्त हो जाता है अगर इस तरह से सोचना शुरू कर दें, मेरा अमल ज्यादा से ज्यादा जाहिर में उन जैसा हो जाता है, बाज़ औक़ात वो भी जरूरी नहीं है, मुझे नहीं पता जाहिर में भी वैसा होता है या नहीं। अमल में एक है उसका जाहिर, एक है उसकी नीयत, मेरी नीयतें कहाँ अली जैसी होती हैं, नहीं होती, लेकिन उन्होंने बुलाया है, मुझे सिखाई है वो नीयतें, ऐसा नहीं है उन्होंने वो नीयतें नहीं सिखाई, लिहाजा वो हमारे मुक्तदा और पेशवा हैं। पता नीयतें सिखाने में, अमल को अंजाम देने में, रस्ता सिखलाने में, इन समा तमाम चीज़ों में, इसे कहते हैं इमाम। इसके दो काम होते हैं, या दो काम नहीं, इसके कई काम होते हैं। हम फकत समझते हैं कि उसका काम हुकूमत करना, इमाम यानी हाकिम, नहीं ऐसा नहीं है, हुकूमत उसके कामों में से एक काम है, हासिल हो गई, लोगों ने कबूल कर लिया हाकिम के तौर पे, तो फ़ौरन
नहीं हुआ तो फिर ऐसा थोड़ी उसकी इमामत खत्म हो जाएगी, उसकी बाकी कार है इमामत, उसके बाकी काम वज़ाइफ इमामत के बाकी रहते। लिहाजा मैं कहता हूँ कि इंसान को बारीकी से तवज्जो करनी चाहिए कि ये जिसे हादी बना के भेजा है, इसी को कभी इमाम कहा है, इसी को कभी मुफस्सिर कहा गया या मुअल्लिम कहा गया है, मुअल्लिम किताब व हिकमत है, इसी ने तज़किया करना है, वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुम अल-किताब वल-हिक्मा, यही मुखलिस है, यही खलीफा है, यही वली है, ये सारे के सारे मुख्तलिफ टाइटल्स, मुख्तलिफ अलकाबात, मुख्तलिफ सिफात इसलिए हैं कि इसके मुख्तलिफ काम हैं। खलीफा होने का मतलब जो है हम लोग के ज़हन में ये आता है कि खलीफा यानी हाकिम। खलीफा अगर मुस्लिमीन की तरफ इजाफत हो लफ्ज़ की खलीफतुल मुस्लिमीन, तो फिर उसका मतलब ये है कि हाकिम। लेकिन उसी खलीफा की नस्बत अल्लाह की तरफ या रसूल की तरफ, तो उसका मतलब हाकिम नहीं है। मसलन हम इमाम, वही इमाम खलीफतुल्लाह है, खलीफतुल रसूल है। जब इसे हम कहते हैं ये खलीफतुल्लाह है या खलीफतुल रसूल है, वहाँ मतलब ये नहीं होता कि ये हाकिम है, वहाँ एक और ज़रीफ मतलब है। जब कहा जाता है खलीफतुल मुस्लिमीन, हाँ वहाँ मतलब ये है कि वो हाकिम है, यानी रसूल पाक जिस तरह से हाकिम थे, इस जहत में रसूल पाक का खलीफा है। लेकिन जिस वक्त हम लोग कहते हैं खलीफतुल रसूल, खलीफतुल्लाह, इसका मतलब बहुत दकीक तर है। देखिए खिलाफत की ज़रूरत कब होती है इंसान को, जब एक शख्स कहीं से जा रहा हो, जब जा रहा हो तो अपनी नियाबत किसी को दे, ये खिलाफत है। किसी को अपना नायब बनाना, ये उसका खलीफा होना है। हम तो इस चीज़ के कायल नहीं हैं कि रसूल पाक कहीं चले गए हैं। रसूल पाक कहीं नहीं गए हैं। देखिए वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐसा थोड़ी है कि वो 10वीं हिजरी तक जो है वो रहमतल लिल आलमीन थे, उसके बाद ख़त्म हो गई वो रहमत, अब रहमतल लिल आलमीन नहीं है। 63 साल की उम्र तक रहमतल लिल आलमीन थे, नहीं, वो जिस तरह से ज़ाहरी तौर पे दुनिया में आने से पहले तमाम अवालिम के लिए रहमत है, इसी तरह से आज भी तमाम अवालिम के लिए रहमत हैं। कोई फ़र्क नहीं आया है उनमें, वो कहीं नहीं गए हैं। अच्छा चलिए उनकी बात छोड़िए, अल्लाह ताला तो कहीं नहीं गया ना, अल्लाह ताला तो कहीं नहीं गया, तो क्यों किसी को अपना नायब बना रहा है? खुदा ने कोई ऐसा तो नहीं किया कि किसी को नायब बना के खुद जो है वो बैठ गया है बगैर किसी काम के? नहीं, ऐसी तो कोई चीज़ हम इसके कायल तो नहीं है, तफवीज़ के कायल तो नहीं है हम। फिर क्या मतलब है खलीफतुल्लाह होने का, खलीफतुर रसूल होने का? तो आयतुल्लाह जवादी आमली ने बयान किया, खिलाफत यानी नियाबत, रसूल की नियाबत और खुदा की नियाबत का मतलब ये है कि ये शख्स खुदा बंदे मुताल और रसूल की सिफात में उनकी नियाबत रखता है। ये खुदा की सिफात की जलवागा है, वही जो बहस हम कल और आज करते रहे थे, परसों करते रहे, ऐसे बुलंद मकाम पर फायज है। विसायत का एक और मतलब है, विलायत का एक और मतलब है। एक दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम, कहना ये चाहता हूँ कि इन चीज़ों की तरफ हमारी तवज्जो होनी चाहिए। ये जो लफ्ज़ हादी इस्तेमाल हुआ है, इसकी कोई वजह है? ये हिदायत भी ख़ास हिदायत है, आम हिदायत नहीं है। जो अम्र खुदाबंद मुताल, देखिए जो आम हिदायत है, इसके लिए किसी को इमाम बनाना ज़रूरी नहीं है। उलमा भी ये काम कर रहे होते हैं, आपको रास्ता बतला रहे होते हैं खुदा तक जाने का, बेशक नाक़िस है, लेकिन इजाज़त तो उन्हें है ना, बल्कि उनसे मसूलियत, उनसे मांगा गया कि आप ये काम करें, जो आपने सीखा है वो दूसरों को सिखलाइए। इसके लिए इमाम बनाना तो ज़रूरी नहीं था। फिर वो कौन सी हिदायत है जो इमामों के साथ खास है, वो क्या करते हैं? इंशाअल्लाह कल अर्ज़ करने की कोशिश करूँगा। बहरहाल एक दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम। अभी सिर्फ इतना मकसूद है कि नहायत बुलंद मकाम है ये जो खुदावंद मुताल ने आइम्मा को अता किया है, और इतना बुलंद मकाम है कि अगर किसी ने ज़र्रा बराबर भी किसी में शक हो, यकीन की कैफियत में कोई कमी हो, या जुल्म किया हो उसने, सब्र ना किया हो, जुल्म किया हो, या मसलन उसकी इबादत में कोई कोताही हो, कमी हो, इबादत गुजारना हो, खुदा उसे नहीं देता ये मकाम। नहायत बुलंद मकाम है, खुदा की सिफात की जलवागा होना खुदा बंदे मुताल का काम है, हिदायत करना खुदा ने उसको अपनी नियाबत दी है इस काम में।
खुदावंद मुताल ने से नियाबती है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम खुदा का शुक्र है कि हम उन्हें मानने वाले हैं। देखिए मैं कल की बहस से मुतालिक एक सवाल करता हूँ ताकि आप लोगों का शौक बना रहे और आपको तवज्जो रहे कि कल हमने क्या गुफ्तगू करनी है। मैं चाहता ये हूँ कि खुदा तक पहुँचूँ, तसव्वुरात में नहीं। तसव्वुरात में मेरी इस्लाह करना, मआरिफ में मेरी इस्लाह करना, इसके लिए इमाम की ज़रूरत नहीं होती है। यानी ये गैर इमाम भी कर सकते हैं, इमाम ने भी करना होता है ये, लेकिन ये गैर इमाम भी कर सकते हैं। मसलन एक शख्स नबी हो वो भी ये काम करेगा, एक शख्स रसूल हो वो भी ये काम करेगा, लेकिन वो हिदायत जो खुदावंद मुताल ने इमाम से ले ली है वो नबी के ज़िम्मे नहीं लगाई है, वो रिसालत के मनसब के ज़िम्मे नहीं लगाई है, वो इससे एक और बुलंद मकाम है इमामत, उसके ज़िम्मे लगाई है। उसे उलमा ने कहा ईसाल इलल मतलूब, मैं मुसलमान बनना चाहता हूँ, अच्छा मुसलमान, कौन मुझे ले जाएगा वहाँ तक, मुसलमानी तक? इमाम लेके जाएंगे। मेरा नक्श क्या है, मेरा काम क्या है वहाँ तक पहुँचने में, और इमाम क्या करता है? हमसे सवाल किया जाता है कि मसलन इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम, अगर ये 12 इमाम हुकूमत करने के लिए बनाए गए थे तो कितने आइम्मा को तो हुकूमत नहीं मिली, तो फिर क्या फ़ायदा हुआ इन्हें इमाम बनाने का? या मसलन इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम अभी हुकूमत तो नहीं कर रहे, तो फिर क्या फ़ायदा है उनकी इमामत का? ये कल की बहस से इंशाअल्लाह ताला मरबूत है। एक दुरूद पढ़िए मुहम्मद वाले मुहम्मद अलैहिस्सलाम। और अगर हमें ये बहस समझ में आ जाए तो बहरहाल शायद तवक्को है कि हम लोग फिर खुदा की तरफ जो कदम उठाएंगे उसमें अहले बैत अलैहिस्सलाम के वास्ते होने को और उनके तवस्सुल, उनसे तवस्सुल को शायद इसकी तरफ ज़्यादा मुतवज्जे हो जाएं, और फिर हमारा कोई अमल भी शायद इस वसीले के बग़ैर न रहे, कोई भी अमल इस वसीले के बग़ैर नहीं रहेगा। अहले बैत अलैहिस्सलाम के घर के बच्चे भी खुदावंद मुताल की तरफ मुतवज्जे रहते थे, हालत ज़िक्र में रहते थे, हालत इनकता बाज़ शख्सियात के बारे में ज़िक्र हुआ है। मसलन जनाबे सकीना सलामुल्लाह अलैहा के बारे में बाज़ उलमा ने ज़िक्र किया है कि हमेशा याद खुदा में रहती थी। छोटी सी बच्ची जो ज़ाहिरन 3 या 4 बरस की, देखिए सारे बच्चे जो इस दुनिया में आते हैं वो एक तरह से नहीं होते हैं। अगर सारे बच्चे एक तरह से आए ये जुल्म होगा। अदल ये है कि जो कुछ माँ बाप ने किया है वो उनसे विरासत में लें और फिर इस दुनिया में आएँ। जितनी पाकीज़गी माँ बाप में थी वो उनमें मुंतकिल हो, एक ग्राउंड ईजाद। वो जिसके माँ बाप ने मसलन हराम ग़ज़ा खाई थी और वो जिसके माँ बाप ने हलाल ग़ज़ा खाई थी, अगर दोनों के बच्चे एक ही तरह के होते हैं तो ये किस तरह का कानून है? ये कोई अदल तो ना हुआ? एक माँ जो है वो नेक काम करती रही है 9 महीने, बावजू रही है, कुरान पढ़ती रही है और एक गाने सुनती रही है, ये दोनों के बच्चे एक तरह के आए, ये किस तरह का कानून होगा? ये अदल नहीं है, ये अदल के ख़िलाफ़ है। अदल का मतलब मुसावात तो नहीं होता ना, ये तो नहीं होता कि बराबरी का नाम अदल है। अगर उस्ताद क्लास में सारे बच्चों को एक जितने नंबर दे दे तो ये कौन सा अदल है? मुसावात है, एक जितने नंबर दिए, लेकिन अदल तो नहीं है। जो जिसका इस्तेहकाक रखता हो उसे वो दिया जाए अदल होता है, इस्तेहकाक के मुताबिक दिया जाए। तो अहले बैत अलैहिस्सलाम के बच्चों को हमें अपनी तरह का नहीं समझना चाहिए। हत्ता औलिया के बच्चे वो हमारी तरह नहीं होते हैं, नेक लोगों के बच्चे बहरहाल उनमें एक खसूसियत होती है। आगे रज़ा बहाउद्दीनी बहुत बड़े आरिफ, उनके बारे में उन्होंने फरमाया 6 महीने का था जो मुझे चोट लगी थी बाजू पे मुझे वो याद है, मुझे तो नहीं याद है मेरे साथ 6 महीने में क्या। यानी उनकी रूह इतनी ताकतवर थी कि जाहिर में 6 महीने के थे लेकिन जो कुछ हो रहा था उनके साथ उसे वो दर्द करते थे। आगे मोहम्मद हुसैन तबतबाई के बारे में उन्होंने फरमाया मैं जब माँ के शिकम में था माँ कौन सी सूरतों की तिलावत करती थी मुझे याद है। पाकीज़गी, ताकतवर रूह उस पाकीज़गी के नतीजे में। तो अहले बैत अलैहिस्सलाम के बच्चे को परेशानी वाली बात नहीं है कि 3 बरस के हों और याद खुदा में रहते हों, ये कोई परेशानी वाली बात नहीं है। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के बारे में है या हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के बारे में,
कि जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने अपनी गोद में बिठाया हुआ है या पास बैठे हुए हैं और मौला फरमा रहे हैं कहिए एक, वो फरमाते हैं एक। हम जब अपने बच्चों को गिनती सिखाते हैं तो मसलन एक बॉल, दो बॉल्स, एक पेंसिल, दो पेंसिल्स, इस तरह से सिखाते हैं। उनसे फरमाया कहिए एक, उन्होंने कहा एक, कहा कहिए दो, तो अब देखा कि खुददारी कर रही हैं या कर रहे हैं और नहीं कह रहे दो। मौला ने कहा बेटा दो क्यों नहीं कहते? फरमाया जिस जुबान से एक का इकरार किया उससे दो कहते शर्म आती है। छोटे से सिन में तवज्जो कहाँ है? तवज्जो कहाँ है खुदा की तरफ? आप मुझे कोई एक वाकया दिखला दीजिए किसी एक बड़ी बीवी ने या किसी एक छोटे बच्चे ने कर्बला में नाशुक्री की हो, कहीं पर ये कहा हो कि ये क्या मुसीबत आ गई हम पे, नाशुक्री की हो? नहीं। इसका मतलब है मारिफत मामूली दर्जे की नहीं थी उन लोगों की, नहायत अहम दर्जे की मारिफत थी। वो बच्ची जिसका सारा हम गम ये हो कि मेरा बाबा प्यासा है, इमाम की मारिफत रखती थी तो ये हम गम था ना, इमाम की मारिफत रखती थी तो ये हम गम था। इमाम भी जानते थे ये मेरी बेटी किस दर्जे की है। अपनी बेटी को उन्होंने वसीयत की थी 11 मुहर्रम को, जिस वक्त इमाम के लाशें पर आई थी तो इमाम ने बेटी से कहा मेरे शियों से मुलाकात हो तो कहना शी अतिमा इन शरब तुम माँ अजबिन फसको, मेरे शियों को भी ठंडा पानी पियो तो मुझे याद कर लेना। काशियों को बताना कभी अगर किसी गरीब को देखें या शहीद के बारे में सुने तो मुझे याद कर ले। काशियों से कहना, उन्हें बताना कि मैं अली असगर के लिए पानी मांग रहा था, किसी ने मुझ पर रहम नहीं किया। मैं एक दिन बैठ के सोच रहा था इंसान वसीयतें किसे करता है? वसीयतें तो बड़ों को की जाती हैं, ये छोटी से बच्ची को वसीयत क्यों कर रहे हैं मौला? शायद मौला जवाब दें कि वसीयत प्यास से मुतअल्लिक थी, इसलिए कर रहा हूं कि इससे मेरी प्यास का बड़ा ख्याल था। शाम गरीबा से पहले असर आशूर, मौला जिस वक्त शहीद हो चुके, घोड़े दौड़ चुके, खेमे लूटे जा चुके, जलाए जा चुके, एक शख्स ने कहा उमरे साथ है, उमरे साथ अगर तू चाहता है ना ये बच्चे जिंदा यहां से कूफा और कूफा से शाम चले जाए तो इन्हें थोड़ा सा पानी दे दे, अगर पानी न मिला ये मर जाएंगे, तो थोड़ा सा पानी खेमों में लाया गया। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को जब पानी मिला तो उन्होंने एक कूजा भर के छोटी सी बेटी इमाम हुसैन की जनाब रुकैया या जनाब सकीना को दी। बीबी ने कूजा उठाया, मक्तल का रुख कर लिया। जनाब ज़ैनब ने पूछा बेटी कहाँ जा रही हो? कहा फूफी मेरा बाबा बड़ा प्यासा। देखिए खुद को तमाचे लग चुके हैं, खुद के दूर छीने जा चुके हैं, इतनी मुसीबतें देख ली हैं, लेकिन दिल कहाँ है? दिल इमाम की तरफ मुतवज्जे है, दिल इमाम से जुड़ा हुआ है। ना फकत ये तमाचे खाने और दिन दूर छीनने के बाद नहीं, बाज़ उलमा ने लिखा है जिस वक्त खाली घोड़ा खैमों में आया था, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आदत थी हमला करते थे, दुश्मन की फौजें भागती थी, मौला घोड़ा दौड़ाते हुए खैमे के बाहर आ जाते थे, आके कहते थे ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, आवाज दे रहे होते थे, शायद बीबियों के दिल को आराम पहुंचा रहे होते थे, ऐ बीबियों अभी हुसैन जिंदा है। जिस वक्त खाली घोड़ा खैमे आया था तो बस बीबियां शायद समझियों कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आए, बीबियां बाहर आई तो देखा कि घोड़े पे खून लगा है, जीन उल्टी हुई है, बीबियों ने ये देखा तो मातम किया, लेकिन इमाम की बेटी मातम नहीं कर रही थी, उलमा ने कहा आगे बढ़ के कह रही थी ए मेरे बाबा के घोड़े मेरा बाबा मारा गया, इतना बदला किसी ने पानी दिया था या प्यासा मार डाला, इसका दिल देखिए कैसा है, इसकी पूरी तवज्जो अपने बाबा की तरफ है, देखती होगी मेरा बाबा जा रहा था तो होंठ खुश थे, देख रही होगी पूरी तवज्जो। इसीलिए जिस वक्त अंधेरा हो गया,
जनाब ज़ैनब ने एक मर्तबा कहा, जनाब उम्म कुलसूम से उम्म कुलसूम गजब हो गया। कहा बहन क्या हुआ? कहा वो बच्ची जिसकी वसीयतें हुसैन करते थे वो बच्चों में नजर नहीं आ रही है। एक मर्तबा मक्तल की तरफ निकली, अंधेरा होगा, खामोशी होगी, आवाज दे रही होंगी, सकीना सकीना रुकैया रुकैया। बाज़ उलमा ने कहा एक ऐसी जगह पहुंची जो कुछ नशेब में थी। वहां क्या देखा? देखा एक लाशा है जो जगह जगह से कटा हुआ है, उसका सर नहीं है, उसके सीने की हड्डियां नरम हो चुकी है, उस पे पत्थर हैं, टूटे हुए नेजे हैं, तलवारें हैं। देखा बच्ची पास लिपटी सरगोशी कर रही है, बातें कर रही होगी। एक मर्तबा बीबी पास आई, कहा उठो सकीना घर चले, अपने वो जले हुए खेमे जहां पर है, जहां बाकी सब बैठे हैं वहां चले। बच्ची ने क्या कहा? कहा फूफी मैं बाबा को छोड़ कर नहीं आऊंगी। क्या गुजरा होगा जनाब ज़ैनब पर? एक मर्तबा हजरत उम्मे कुलसूम से कहा ए बहन जाइए इनकी बड़ी बहन को बुला लाइए। जब बड़ी बहन को बुलाया गया, एक मर्तबा प्यार से बच्ची को जुदा किया, जुदा कर लिया, जले हुए खेमों की तरफ जा रही थी। एक मर्तबा बड़ी बहन ने पूछा ए रुकैया ए सकीना, जिन्हें हम सकीना कहते हैं अरबों ने उन्हें रुकैया के नाम से याद किया, ए रुकैया ये जिस लाशे से तुम लिपटी हुई थी इसका तो सर नहीं था, तुम्हें कैसे पता चला कि ये बाबा है? कहा मैं मक्तल में आवाज दे रही थी बाबा बाबा, इस बेसर के लाशे से आवाज आई इलैया इलैया या बुनैया, सकीना आ जा। शायद इमाम कह रहे हो ए सकीना ए रुकैया फकत तू बाबा को नहीं ढूंढ रही है, हुसैन भी तेरा इंतजार कर रहे हैं। आज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जिस्म की जियारत की थी, सर की जियारत तो नहीं की थी? सर की जियारत कहां की थी? या कूफे के बाहर नोके नेजा पर, या यजीद मलऊन के दरबार में तश्त में? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक तश्त में रखा था, सब बीबियां सामने खड़ी थी, दो लोगों के दो हस्तियों के सर उनके कातिलों को भेजे गए, एक हजरत यहया का और एक इमाम हुसैन का। फर्क यह है जब हजरत यहया का सर कातिल के पास आया, बहने नहीं खड़ी थी, यहां बहने खड़ी देख रही थी, बहनों से आगे इन बीबियों से आगे छोटी सी बच्ची खड़ी थी, यजीद मलऊन के हाथ में छड़ी थी। मक्तल के जुमले हैं, इसकी छड़ी उठती थी इस छोटी सी बच्ची का हाथ उठता था, इसकी छड़ी कभी नाक पर गिरती थी कभी होंठों पर गिरती थी, इस बच्ची का हाथ अपने सर पे गिरता था कभी चेहरे पे गिरता था। कह रही थी बाबा काश मैं मर गई होती, बाबा काश मैंने ये मंजर ना देखा होता। अभी भी इस बच्ची ने दूर से सर को देखा था, सर को अपनी गोद में तो नहीं लिया था, कहां पर गोद में लिया? एक मर्तबा जब शाम के जिंदान में ख्वाब में बाबा की जियारत हुई, बेदार हुई, कह रही थी फूफी अभी मेरा बाबा आया था, कहां चला गया मेरा बाबा? जैसे ही ये कहना शुरू किया बीबियों ने रोना शुरू किया। एक मर्तबा रोने की आवाज यजीद मलऊन को पहुंची, पूछा क्या माजरा है? कहा बच्ची बाबा को याद कर रही है। कहा सर ले जाओ हुसैन का। कहा दुनिया में होता है कि छोटे से बच्चे को सर ला दिया जाए? आयतुल्ला मुज्तहिदी तहरानी ने लिखा जब सर लाया जा रहा था जनाबे ज़ैनब दरवाजे में खड़ी हो गई, कह रही थी सर ना लाओ मैं बच्ची को चुप करा दूंगी सर ना लाओ। एक मर्तबा सर आया, अपनी गोद में रखा, सीने से लगाया, छोटे छोटे हाथ चेहरे पे रखती होगी, जुल्फे सवारती होगी, क्या कह रही होगी? बाबा ये पेशानी पे चोट कैसी है? बाबा चेहरे पे खून किसका है? बाबा ये खुश्क रखे किसने काटी? शायद कहती हो बाबा हमें कैदी बना लिया गया। मक्तल के जुमले हैं, एक मर्तबा अपने होंठ बाबा के होंठों पे रखे, आवाज खत्म हो गई,
जब बच्चे रो रहे हो, जो चीज मांग रहे उन्हें दे दी जाए, चुप कर जाते हैं। शायद बाज बीबियां समझी हो, बच्ची को चुप, बच्ची को सुकून मिल गया है। एक मर्तबा जनाबे ज़ैनब ने आवाज दी, सैयद सज्जाद देखो मेरी बच्ची की आवाज नहीं आ रही। मैं कहूंगा बीबी ये अपने बाबा के चेहरे पे चेहरा क्यों रखती हो, होंठों पे होंठ क्यों रख रही है, ये कहां देखा था आपने? शायद जवाब दे, आशूर के दिन मेरा बाबा अली अकबर के जनाजे पर। कभी गाल पे गाल रखते, कभी बोसे दिया। وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون لعلى امه القلق بسم الله الرحمن الرحيم الهي بك يا الله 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 يا ارحم الراحمين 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 الهي بحق فاطمة وابيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها صل على محمد وعلى محمد خدایا ہم سب کے گناہان کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما، خدا ہمیں وہ محبت عنایت فرما کہ جس کے بعد ہم لوگ تیری بارگاہ میں رہتے ہوئے گناہ نہ کریں۔ خدا تجھے جناب سکینہ کی مظلومیت کا واسطہ، بعض علماء نے نقل کیا ہے جناب حضرت علی اصغر علیہ السلام کے بارے میں، اور اسی طرح جناب حضرت علی اصغر باب الحوائج ہیں، جس طرح مولا عباس علیہ السلام باب الحوائج، اسی طرح سے جناب رقیہ سلام اللہ علیہا، ان حضرات کی انگلیاں چھوٹی چھوٹی ہیں لیکن بعض عرفا نے کہا بڑی بڑی گرہ بول سکتے ہیں ہماری زندگی کے، ہاتھ چھوٹے چھوٹے ہیں۔ زیارت مفجعہ کے جملے ہیں، آپ اگر چھوٹے سے بچے کو چھڑی سے ماریں وہ کس طرح سے دفاع کرتا ہے، اپنے ہاتھ آگے کرتا ہے نا۔ زیارت مفجعہ کے جملے ہیں، ظالم تازیانہ مارتا تھا، بی بی چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے روکتی تھی۔ خدایا تجھے حسین کی بیٹی ان چھوٹے چھوٹے ہاتھوں کا مولا ہمارے گناہ معاف فرما، خدایا ہمیں اپنی محبت عنایت فرما کہ جس کے بعد ہم گناہ نہ کریں۔ خدا ہمارے آقا و مولا کے ظہور میں تعجیل فرما، آغائے حق شناس کے بارے میں غالباً انہیں نے کوئی حاجت مانگنی تھی، اس کے آثار نہیں دیکھے، پورے ہونے کے آثار نہیں دیکھے۔ ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام کو خواب میں دیکھا، کہا تم خداوند متعال کی جو نشانی ہے اس کا واسطہ دے کے کیوں نہیں مانگتے؟ کہا کس کا واسطہ مانگوں، کس کا واسطہ دے کے مانگوں؟ ایک مرتبہ اپنی قبا سے ایک کرتا چھوٹا سا نکالا، علی اصغر کا واسطہ دے کے مانگو۔ خدا تجھے امام حسین کے بچوں کا واسطہ، ہمارے گناہوں معاف کر، ہمارے دلوں کو پاکیزگی عنایت فرما، ہمارے مولا کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے انصار و شیعوں میں سے قرار فرما، ان کا دل غمزدہ دل نازنین ہم سے راضی و خوشنود قرار دے۔ خدایا ہمارے آقا و مولا ہمارے لیے دعا فرمائیں، ہماری طرف توجہ کریں، ہم سب کو خدایا حج و عمرہ و زیارات کا شرف عنایت فرمائیں۔ خدا ہمیں اور ہماری نسلوں کو تا قیامت اپنا اور اہل بیت علیہ السلام کا ذکر، معرفت، محبت و ولایت عنایت فرما، خدا ہم سب کو رزق حلال واسع عنایت فرما، مادی و معنوی رزق عنایت فرما، جسمانی و روحانی بیماریوں سے شفا کامل و صحت کاملہ عنایت فرما، ان مریضوں کو جنہیں آپ جانتے ہیں، ان مریضوں کو جنہیں میں جانتا ہوں، جنہوں نے مجھے کبھی بھی دعا کے لیے کہا، خدا سب کو صحت کاملہ عنایت فرما۔ خدا ہم لوگوں کی مشکلات کو، جن لوگوں کو میں جانتا ہوں، جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا، خدا اپنے حفاظت میں قرار فرما، نیک اور صالح صحیح و سالم اولاد عنایت فرما، اولاد کی درست پرورش کرنے کی توفیق عنایت فرما، خدا مظلومین عالم کی نصرت فرما،
خصوصاً پاڑا چنار کے مظلوموں کی نصرت فرما. خدایا ہمارے دلوں میں قرآن و اہل بیت کی محبت قرار دے, دشمنان نے قرآن کو نیست و نابود قرار دے. خدا وہ دعائیں جو مومنین کے دلوں میں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. خدا اس عزا خانے کی, اس امام بارگاہ مسجد کی, ان کی خدمت کرنے والے, یہاں پر شرکت کرنے والے, کسی طور سے ان مجالس میں حصہ لینے والے بانیان, خدا سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما. دعاؤں کی قبولیت کے لیے, مجلس کی قبولیت کے لیے, مزید توفیقات کے لیے, مولا کے ظہور کے لیے, گناہوں کے معاف ہونے کے لیے, ایک مرتبہ درود پڑھیے محمد و آل محمد. آج کی مجلس جناب مرحومہ سید اختر فاطمہ, مرحومہ زوجہ سید زکی حسن رضوی صاحب, ان کے وصال ثواب کے لیے تھی. آپ سے درخواست ہے کہ ایک سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر کے اپنے اپنے مرحوم تمام شہداء اسلام اور بالخصوص بانی مجلس کے تمام مرحومین اور بالخصوص جن کا نام میں نے لیا ان کو ایصال فرما دیجئے. اور اس سے پہلے ایک درود بر محمد و آل محمد. اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, اجیات نعبد و اجیات نستعین, اہدن الصراط المستقیم, صراط اللہین نعمت علیہم غیر المغضوب علیہم والضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. اللہم صل علی محمد.